باتوں کو آپ چھوڑیں, چاہے قتل کیے جائے, کچھ بھی. یہ تھانہ غازی آباد آپریشنس کا ایک بہت بڑا ایک کام ہے, قابل تحسین کام ہے. یہ گینگ صرف تھانہ غازی آباد تک محدود نہیں تھا بلکہ پورے لاہور میں انہوں نے وارداتیں کی. میری بات سنیں, وارداتوں کو آپ چھوڑیں, جو بھی کی ہیں ٹھیک ہے نا, چاہے قتل کیے چاہے کچھ بھی, باقی گینگ کے ممبران کو بھی گرفتار کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں. وارداتوں کو آپ چھوڑیں, چاہے قتل کیے چاہے کچھ بھی. میں ہوں موسیٰ حیدر اور آج کے سما اسپیشل میں ہم آپ کو دکھائیں گے تین بہنوں کی حقیقی کہانی, جنہوں نے صرف اپنی راحت کے لیے دوسرے لوگوں کی خوشیاں برباد کر دی. کچھ ایسا کام شروع کیا جس سے ان کو تو خوشیاں ملتی تھیں لیکن لوگوں کی خوشیاں برباد ہو جاتی تھیں. اور وہ کہتے ہیں نا, دوسروں کی خوشیوں کو آگ لگانے والا کبھی خود بھی خوش نہیں رہتا. پھر ایک روز کچھ ایسا ہوا جس کا انہوں نے شاید تصور بھی نہیں کیا ہوگا. لیکن یہ سب کچھ ہوا کیسے, یہ جاننے کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ رہنا ہوگا. گزشتہ چند ماہ سے لاہور کے مختلف علاقوں میں راہ چلتے ہوئے لوگوں کو لوٹنے کی وارداتیں بڑھتی جا رہی ہیں, لیکن اس میں خاص بات یہ ہے کہ یہ وارداتیں کرنے والا گروہ خواتین پر مشتمل ہے. مختلف بہانوں سے گھروں میں گھس جانا اور خریداری کے بہانے سے دکان میں گھس کر لوٹ مار کرنا ان کا معمول ہے.
آئیے دیکھتے ہیں کہ خواتین پر مشتمل یہ گروہ آخر کون ہے. پولیس کو فون کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, پولیس آئے گی اپنا مال بنائے گی اور نکل جائے گی. جو کچھ بھی ہوا ہے نا آپ کی دکان کے اندر ہی ہوا بھائی صاحب, اب اس میں ہمارا کیا قصور ہے بھلا؟ کوئی کیمرہ تک نہیں لگایا آپ نے اپنی دکان میں؟ کیمرے تو باجی لگے ہوئے ہیں لیکن اس نے نقاب کیا ہوا تھا, وہ ظاہر کیمرے میں تو آئی نہیں ہوگی. اب آپ ہمیں یہ بتائیں ہمارا جو نقصان ہو گیا وہ کون برا کرے گا؟ میں ہی بھروں گا باجی, اور کون بھرے گا؟ کتنا نقصان ہوا آپ کا؟ 8000 کا موبائل تھا, 8000 کا, اور 10000 نقد بھی تھے. تمہارے کتنے تھے؟ یہی کوئی 1500-2000 تھے. شکر ہے میرے پاس موبائل نہیں تھا, میری سونے کی باری اور انگوٹھیاں بھی لے گئی ہے. شبیر کہاں رہ گیا ہے؟ بس لا رہا ہوں ابھی. ویسے نہیں تو میں بھوک سے ضرور مر جاؤں گی. یہ باقی کہاں رہ گئی ہیں؟ ابھی تک آئی نہیں؟ بازار گئی ہیں, آ جائیں گی. خریداری میں تھوڑا ٹائم تو لگتا ہے نا. ابھی فون کر کے پوچھ لیں کب تک آ رہی ہیں. خود ہی آ جائیں گی, مجھے کھانا کھانے دیں. ویسے ابھی کھا کھا کے موٹی ہوئی جا رہی ہوں, کبھی چل پھر بھی لیا کرو. زیادہ باتیں نہ بناؤ, اپنا کام کرو. چل جا. ہاں عمرانہ بولو. ابھی کتنی دیر میں آ رہی ہیں پوچھ لیں. زیادہ بک بک نہیں کر, چل جا اپنا کام کر. تمہیں نہیں کہہ رہی ہوں, یہ شبیر کو کہہ رہی ہوں. ہاں تم بتاؤ خریداری ہو گئی کیا؟ خیال ہے مامو؟ خیال تو نیک ہی ہے, دیکھ لو. ان کے پاس موٹر سائیکل تو روکو ذرا. جو کچھ بھی ہے نکال دو. کیوں؟ جان پیاری ہے تو آواز بند. یہ بیگ دو مجھے. ہلو پولیس, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آ رہا ہوں. ہاں نزدیک ہی ہوں, آ رہا ہوں. مراد گڈی سٹارٹ کر, چل یار. اب پچھلی گڑی میں مائی لوٹ گئی ہے یار, جلدی کر. کس نے لوٹ لی ہے سرکار؟ اب مجھے کیا پتا آپ کس نے لوٹ لیا ہے. اب بول رہے تھے کہ موٹر سائیکل پہ لڑکی اور لڑکا تھے, وہ لوٹ کر لے گئے. حد ہی ہو گئی ہے ویسے, مائی کو کس نے کہا تھا بھلا اس وقت نکلنے کو؟
علاقہ مکین اور دکاندار واردات کرنے والی خاتون اور اس کے ساتھی کے ہاتھوں لٹتے اور پولیس کو مدد کے لیے بلاتے رہے۔ پولیس اپنا فرض پورا کرنے کے لیے مدد کو پہنچی بھی، لیکن دوسری جانب ان کے ارد گرد موجود واردات کرنے والے ان سے بہت دور بھی تھے۔ کچھ لٹنے والے ایسے بھی تھے جو تھانوں کے چکر لگانے کے ڈر سے خاموش تھے۔ یہ بتائیں کہ وہ کدھر ہو گئے تھے؟ جی وہ ادھر کو مڑے۔ چلو جو بھی پیچھے پڑا تھا ہمارا مسئلہ تو حل ہو گیا نا۔ ویسے ایک عورت اور تھی ادھر، وہ بھی لوٹی تھی، اس کا پتہ نہیں کیا ہوا۔ یہ چینا کدھر ہوتے ہیں آج کل؟ چینے نے کہاں جانا سر، ادھر ہی کہیں دھکے کھا رہا ہوگا۔ کل ذرا چینے کو تھانے تو بلا۔ سائیکل پر عورت نے برقع پہنا ہوا تھا اور لڑکے نے ہیلمٹ پہنا ہوا تھا، تو آپ نے موٹر سائیکل نمبر نوٹ کیا تھا؟ سر ادھر اندھیرے میں نمبر کیسے نوٹ کر سکتا تھا سر؟ یہ بتائیں کہ وہ کدھر کو گئے تھے؟ جی وہ ادھر کو مڑے۔ اس طرح گئے تھے، کرتے ہیں کچھ، ڈونٹ یو وری۔ آپ ایسا کریں آپ لوگ تھانے پہنچے۔ چاٹ کھانے یا گول گپے؟ جو منگوانا ہے منگوا لے مامو، بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ پیک ہی کروا لو۔ وہ آج کی دیہاڑی کتنی لگی ہے؟ وہ میں نے ابھی حساب کتاب نہیں کیا، گھر جا کے کروں گی، مجھے ابھی کوئی آئیڈیا نہیں ہے۔ اما کو فون کر دینا تھا، پریشان ہو رہی ہوگی، اور کہنا کہ تھوڑی دیر تک آتے ہیں۔ کر دیا ہے میں نے فون۔ چل ٹھیک ہے، میں پھر پیک کروا کر۔ شکر کرو وہ تو دکاندار اچھا تھا کہ بات تھانے پولیس تک نہیں پہنچی، نہیں تو کسی کو کچھ بھی نہیں ملنا تھا۔ میں تو دکاندار کے پیچھے پڑ گئی تھی، جو نقصان ہوا ہے نا ہمارا اسے پورا کرو۔ تم نے شروع نہیں کی، میں نے شروع کی تھی بات۔ چلو جو بھی پیچھے پڑا تھا ہمارا مسئلہ تو حل ہو گیا نا۔ ویسے ایک عورت اور تھی ادھر، وہ بھی لوٹی تھی، اس کا پتہ نہیں کیا ہوا۔ اوفو ہمیں اس سے کیا لگے، ہمارا کام تو ہو گیا۔ وہ جی کھانا لا کر رکھا ہوا ہے، تو اپنا کہیں تو ڈال لو۔ لے بھی آؤ، گھر چوائی یا یہاں کھڑے باتیں کرتے رہو گے؟ بیگم آپ ایسے بھی بےزتی نہ کیا کرو، آخر کار میرا بھی تو حصہ ہے اس میں۔ اچھا دیتی ہوں تمہارا حصہ تمہیں، کھانا لے کے آؤ پہلے۔ اچھا جی۔ یہ عمرانہ کہاں گئی؟ گھنٹہ پہلے اس کا فون آیا تھا کہ میں ایک گھنٹے میں آ جاؤں گی، پتہ نہیں کہاں غرق ہو گئی۔ اوفو آ جائے گی، کام پر جو گئی ہے آخر۔ کم بختو میرا حصہ تو دو۔ کیسی بات کر رہی ہو آپ، پہلے کبھی منع کیا ہے کیا؟
पैक करवा लिया है, क्या सोचा है फिर घर चले? हाँ चलते हैं घर, वैसे भी आज का कोटा पूरा हो गया है। मेरा ख्याल है कि अब एक हफ्ते की छुट्टी करते हैं। ये फैसला हमने नहीं अम्मी ने करना है, चलो अब घर चले। अम्मी ठीक है चलो आओ फिर चलते हैं। जी सर। और गोल गप्पे तो मंगा। जी सर। और छोटे और गोल गप्पे ले आ। इलाके में वारदातें कुछ ज्यादा नहीं हो रही हैं? हाँ सर जी, आए दिन कोई ना कोई वारदात हो गई होती। ये छीना किधर होते आजकल? छीने ने कहाँ जाना सर, इधर ही कहीं धक्के खा रहा होगा। कल जरा छीने को थाने तो बुला, उसको जरूर पता होगा कि इलाके में कौन सा ग्रोह सरगरम है। ठीक है सर, सुबह हाजिर हो जाएगा। अच्छा फिर मैं जा रहा हूँ। अंदर नहीं आना मामू? नहीं बहुत देर हो गई है, कल आऊंगा। चलो ठीक है, फिर सारा हिसाब किताब भी कल ही कर लेंगे। कोई फिक्र की जरूरत नहीं है, बहन को सलाम देना मेरा। चले लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बढ़ने वाली वारदातों और मीडिया पर होने वाली उसकी तशहीर ने पुलिस के आला अफसरान को इस बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया था। लेकिन असल सोचने की बात यह थी कि ये ख्वातीन आखिर हैं कौन, कहां से आती हैं और वारदात करने के बाद कहां गायब हो जाती हैं। इस सिलसिले में पुलिस ने अपना लायहमल तैयार किया और मुख्तलिफ थाने के थानेदारों ने अपने इलाके की हदूद में निगरानी को बढ़ाते हुए लोगों से मदद लेने का प्रोग्राम बनाया। सलाम सरकार। वालेकुम अस्सलाम चीने, किधर गायब हो जाता है तू? सरकार हमने किधर जाना है, आपकी नगरी में रहते हैं। ठीक है ठीक है, हवलदार ने तुझे समझा तो दिया होगा कि तुझे थाने क्यों बुलाया? जी बता दिया सरकार। और फिर पता लगा कि कौन सा ग्रोह काम कर रहा? अभी सरकार पता लगा लेते हैं। अमराद। जी सर। बोले जा चीने को, इसको को ठंडा वंडा पिला, रोटी छोटी खिला इसको। चल आ जा भाई। सलाम सरकार। इमराना उठ जा ना, देख दिन के 2 बज गए। उठ जाती हूँ माँ, नींद तो पूरी करने दे। और कितनी नींद पूरी करनी है तुमने, उठ जा ना, दिल नहीं भरा तेरा। रात को बताया तो था सब, अब क्या हो गया? होना क्या था, सुबह से अकेली फिर रही हूँ पागलों की तरह। क्यों, बाकी किधर गए? अपने काम पे चले गए, उन्होंने बाकी काम नहीं करना था। चल उठ, मैं तेरे लिए चाय बनाती हूँ, उठ जा। कौन? आप कौन? बाजी मैं सामने घर से आई हूँ। मैंने पहली मर्तबा देखा है आप। असल में हम नए किराएदार आए हैं शेख साहब के घर। शेख साहब? जी जी, वो सामने जो घर है। जी बताएं। मैं ये मिठाई लेकर आई। किस लिए? अल्लाह ने मेरी बहन के घर 12 साल बाद बेटा दिया है, उस खुशी में। अरे फिर तो बड़ी खुशी की बात है, आ जाए अंदर। आ अभी देर हो जाएगी, फिर आ जाऊंगी। अरे ऐसे कैसे जाएंगे, अंदर तो आ जाए, पानी पीना पड़ेगा।
आपका परेशान होंगी आप। कोई बात नहीं, आ जाइए। आपने कुछ गौर किया? ये खातून गुज़िश्ता रात शॉपिंग करते हुए लुटने वाली ख़वातीन में से ही एक खातून है, लेकिन इसके साथ घर में जो दो मर्द दाखिल हुए वो कौन है? उनमें से एक इसका अपना शौहर, जबकि दूसरा वही शख्स है जो गुज़िश्ता रात वारदात करने वाली खातून को अपनी मोटरसाइकिल पर लिए घूम रहा था। ये सब कौन है? क्या ये सब एक ही है? गलत कह रही हूँ माजदा? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा आपकी। मैंने तुम्हारे पैसे और चीजें इमराना के आते ही वापस कर दिए थे ना? हाँ, ये तो ठीक कहा आपने। और अब के जो माल लूटा है इमराना ने, उसमें से तुम लोगों का तीसरा हिस्सा बनता है। ओफो, जो देना है दे दें आपकी, अब आपसे बहस थोड़ी ना है। वैसे सारा फसाद ना खला नसीम का ही है। क्यों, क्या कहती है वो? वो कहती है कि अब जो माल लूटा है ना, इसमें से आधा आधा करो, नहीं तो वो सारा कुछ पुलिस को बता देगी। क्या पागल हो गई है नसीम? कभी कभी तो मुझे ये लगता है कि वो हमारी बहन ही नहीं। सच्ची बात है, नसीम खाला जरा जरा सी बात पे आंखें फेर लेती है। देखो ना, वो फीस वैसे तो उसे अच्छा नहीं लगता, अब उसको और मिया को लेके पता नहीं कहाँ चली गई। आपने तो खुद उनको दावा दिया है कि आओ और आके डकैती कर लो। बड़ी दफा समझाया इनको कि अगर कोई अनजान औरत या मर्द आए तो दरवाजा नहीं खोलना, पर अकल ही नहीं है इनको। अरे ऐसे कैसे जाएंगे, अंदर तो आ जाए, पानी पीना पड़ेगा। काम का परेशान होंगी आप। कोई बात नहीं, आ जाए। फिर खुद ही उनको आपने बता दिया कि आपके अलावा घर में और कोई नहीं है। वाह, क्या बात है। वैसे चले, अब आप लोगों की ये ड्यूटी है कि आप भी नजर रखें, हम भी जांच पड़ताल करते हैं, इंशाल्लाह बेहतर रिजल्ट होगा। चलो भाई, थैंक यू। हेलो सरकार, मेरे सामने एक सफेद रंग की गाड़ी खड़ी है, वो मुझे मशकूक लगती है सरकार। तो किस जगह? सरकार, मैं डाकखाने के पास हूँ। नसीम खाला ऐसी बातें करके हफीज मामू को भी खराब कर देगी। तू फिक्र ना कर, आने दे उसको। अब मैं पूछती हूँ, उसने उसके साथ काम करना या हमारे साथ? बात कहूँ अम्मा? हाँ बोल। नसीम खाला ऐसी बातें करके हफीज मामू को भी खराब कर देगी। तू फिक्र ना कर, आने दे उसको। अब मैं पूछती हूँ कि उसने उसके साथ काम करना या हमारे साथ? तरीके से बात करना आपी, वैसे भी उसका दिमाग खराब है, कहो कुछ और समझता कुछ है। नसीम खाला खुद से जो काम करती है उसकी तो हमें हवा तक नहीं लगने देती। We'll be right back.
आज इन्हें बोल कोई साहब से बात करवा। आइए बात कर। आज इन्हें बोल। हेलो सरकार, मेरे सामने एक सफेद रंग की गाड़ी खड़ी है, वो मुझे मशकूक लगती है सरकार। तो किस जगह? तो सरकार मैं डाकखाने के पास हूँ। गाड़ी में कितने लोग हैं? फिलहाल तो एक मर्द और एक औरत है। मुझे लगता है साहब किसी का इंतजार कर रहे हैं। ठीक है, उन पे नजर रखा मारे। हाँ सरकार, जल्दी आ जाओ। ओके, अल्लाह हु अकबर। ठीक है सर। पुलिस ने उसी रात लेडी पुलिस को साथ लेकर नसीम की निशानदेही पर उसकी बहनों को गिरफ्तार करने के लिए छापा मारा और उन्हें हिरासत में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया। तीनों बहनों ने गिरफ्तार होने के बाद क्या कहा? वारदातों को आप छोड़े, चाहे कत्ल किए, चाहे कुछ भी, हमने कोई नहीं पाई थी। अच्छा जी, तो पुलिस क्यों आप पैसे लेकर इस बात में? यही तो हमें बताया ही नहीं है। ये जो है इस, ये गैर आदमी को अंदर बड़ा हुआ था, इसलिए ये इनके पीछे पड़ी हुई है कि गैर आदमी को क्यों इसने अंदर रखा, बस ये वजह। वो कहते हैं नहीं की भाई, नहीं की हमने, नहीं की। ये इनसे पूछे, इनको पता रहने हैं, लेकिन ये मुझे नहीं पता, इनको पता है, इनकी लड़ाई है दोनों की ज्यादा। वो नहीं है, वो झूठ है भाई। हम चार पांच दिन हो गए इधर आते, तो हमें पता नहीं है मोटरसाइकिल वाला कौन है। ये तो जान के ऊपर डाली है, ये तो वकील खड़ा ना उधर, पता चलेगा किसने डाली है। बात पता क्या है, मैं आपको एक बात बताऊँ, मैंने इनके साथ रिलेशन खत्म किया हुआ है, ठीक है। मैं अपने घर में सियाही करूँ, सफेदी करूँ, इनका मकसद नहीं है मेरे घर आना। मेरे घर कोई मेहमान आया, ये आई है, ठीक है। इनके साथ लड़का भी था, इनका भाई छोटा, इन्होंने आके मेरे मेहमानों पे जबरदस्ती हमला किया डंडों से, ठीक है। उनके पर्स वगैरह छीनने हैं, छीन के तो चली गई हैं। बाद में इन्होंने गाड़ी उसकी तोड़ी है ऊपर से, बाद में इन्होंने लोग, मेरे पास चाबी थी उसकी, ठीक है। इन्होंने आदमी को बुलाया, इन्होंने उसके ताले खुलवाए हैं चाबी के, गाड़ी के, और जाके तो लेके जा रही थी। फिर मैं पुलिस थाने में आई हूँ, सर ने मेरे साथ दो मुलाजम भेजे हैं, वो गाड़ी थाने में लेके आए हैं, ठीक है। मैंने आके यहाँ पे पर्चा दिया,
उन्होंने अभी ना वहाँ पे लिखी है मेरी दरख्वास्त, ठीक है। उसके बाद ये सीसीपीओ चली गई है जी, मेरे खिलाफ पर्चा करेगी, मेरी उसने इज्जत पे हाथ डाला है। इसने बुरखा पहना, इसकी कमीज पहले फटनी थी कि बुरखा पहले फटना था? अगर उसने इस पर हाथ डाला था, आप बताएं कि पहले क्या फटता है, बुरखा फटेगा क्या नीचे से कमीज फटेगी पहले? एक ये गुंडागर्दी कर रही है, एक इसने नुकसान किया, एक उल्टा उस पर पर्चा दे दिया कि जी मेरा पर्चा किया जाए जी, अफसर पे पर्चा किया जाए, पर्चा किस बेस पे किया जाए? अच्छा, एक नुकसान किया, एक वो किया, एक जबरदस्ती गुंडागर्दी कर रही है। अच्छा, ये बता रहे हैं कि आप दोनों सगी बहने हैं? हाँ जी, पूरी बात बताएं जी, हम बहने हैं लेकिन हम मिलना नहीं चाहती। भाई मेरी बात सुने, वारदातों को आप छोड़ें, जो भी की है ठीक है ना, चाहे कत्ल किए चाहे कुछ भी, जो अब जिस मामले के लिए हम बैठे हैं ना, वो हमारा मामला हल नहीं हुआ। गिरफ्तार होने वाली इन खवातीन ने जो कुछ बताया वो तो आपने सुन लिया, लेकिन मीडिया से बात करते हुए पुलिस के आला अफसरान ने जो कुछ बताया वो रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफी है। उनके मुताबिक इस गिरोह में सिर्फ ये तीन बहनें ही नहीं बल्कि इनके अलावा 30 अफराद और भी शामिल हैं, जिनमें कुछ मर्द और बाकी खवातीन हैं। थाना गाजियाबाद ऑपरेशंस का एक बहुत बड़ा एक काम है, काबिल तहसीन काम है। ये गैंग सिर्फ थाना गाजियाबाद तक महदूद नहीं था बल्कि पूरे लाहौर में उन्होंने वारदातें की। वारदातों को आप छोड़े, चाहे कत्ल किए चाहे कुछ भी, तकरीबन 70 के करीब पहले ये चोरी डकैती रॉबरी के मुकदमात में ये चला हुई, और इस गैंग का आप अंदाज़ा लगाएं कि इसके साइज तक 30 से ज़ायद अफराद इस गैंग के मेंबर हैं। ये सरगना है उस गैंग की, कनीज और शबनम और रोबीना, ये तीनों हमने पकड़ी हैं। और इनके पास से थाना समनाबाद से चोरी होने वाली एक महरान गाड़ी भी बरामद हुई है, और अभी बहुत रिसेंटली थाना हेयर से एक मोटरसाइकिल छीना गया था, वो भी इनके कब्जे से बरामद हुआ है। इसके अलावा नकदी, जेवरात, मोबाइल फोन्स इनके पास से बरामद हुए हैं। तरीका वारदात इनका ये था कि ये दीगर साथियों के साथ गाड़ी पर आना, मोटरसाइकिल पर आना, बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर्स पर निशाना बनाना, ब्यूटी पार्लर्स के अंदर जहाँ जाते हैं जो दुल्हन गई है उसके जेवरात वहाँ से चोरी कर लेना, तो इन्होंने हर किस्म की वारदात की है। किसी एक तरीके वारदात तक ये महदूद नहीं रही, चोरी में ये मुलव्वस हैं, डकैती में ये मुलव्वस हैं, रॉबरी के अंदर ये मुलव्वस हैं, अगवा के अंदर मुकदमात के अंदर ये मुलव्वस हैं। और थाना गाजियाबाद ने ये बहुत अच्छा काम किया, और बाकी गैंग के मेंबरान को भी गिरफ्तार करने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। इस केस से मुतल्लिक तमाम तर हकायक हमने आपको दिखाए ताकि आप बाखबर रह सकें हर तरह के जराइम पेशा अनासिर से, खासतौर पर ऐसे लोगों से जो आम और सादा लोगों के भेस में आप ही के आसपास बसते हैं। इनसे बाखबर रहना बहुत जरूरी है क्योंकि ये आपकी जिंदगी की खुशियां छीन भी सकते हैं। हम आपको इन जराइम पेशा अनासिर के हर पहलू से, हर हकीकत से बाखबर रखेंगे। देखते रहिए समा स्पेशल।